Welcome dear viewers to the another part of the series of the chapter number 19, excretory products and their elimination of 11th biology. So in the previous video we have discussed about the various methods of excretion depending upon the thing that whether an organism is releasing ammonia or it is excreting urea or it is excreting the it is performing uricotalism. So depending upon all these things we have discussed about the different things that all the amphibians are doing a monotalism and all the land animals are doing ureotalism and the reptiles, birds and land snails and insects, they are performing the uricotalism. So these things we have discussed in the previous video. Now moving towards the next page, here we have the different organs, a comparative chart of different organisms with the different excretory organs in them, from which many of the questions can be asked. So let's start the video with the very most importantly asked questions from this paragraph. So यहाँ पे लिखा गया है that the vertebrates have complex tubular organs like kidneys. So being more complex organisms, we have kidneys. It is present in most of the vertebrates. And this one question, these organs which are known as Protonephridia or flame cells, they are the excretory structures in the platyhelminthes. याद रखना ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है that Protonephridia or flame cells are the excretory organs of विच ऑर्गेनिजम्स. तो यहाँ पे आपको फाइलम याद रखना है प्लेटीहेल्मिन्थेस ऑर्गेनिजम्स, इसमें आ जाएंगे फ्लैटवर्म, फॉर एग्जांपल प्लेनेरिया. तो तीनों तरीक़ों से आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है. डायरेक्ट ऐसे भी कि फ्लेम सेल्स किसके मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, एंड अदर देन दैट आपको एग्जांपल देके भी पूछा जा सकता है कि प्लेटीहेल्मिन्थेस में कौन सा एक्सक्रीटरी ऑर्गन रहता है. फ्लैटवर्म के नाम से भी, प्लेनेरिया के नाम से भी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है. नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है दैट यहाँ पे अगर हम आगे डिस्कस करें कि प्रोटोनेफ्रीडिया जो है वो किस चीज़ से रिलेटेड है. सो दे आर प्राइमरली कंसर्न विद द आयनिक एंड फ्लूइड वॉल्यूम रेगुलेशन. कई बार इससे रिलेटेड रेयरली क्वेश्चन पूछा जाता है, बट इट इज़ सीन टू बी आस्क्ड इन मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स. तो ऑस्मो रेगुलेशन से रिलेटेड है प्रोटोनेफ्रीडिया. आफ्टर दैट नेफ्रीडिया यहाँ पे मेंशंस है. सो नेफ्रीडिया आर द ट्यूबुलर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थवर्म. याद रखना है फ्लेम सेल्स या प्रोटोनेफ्रीडिया आए प्लेटीहेल्मिन्थेस में, फ्लैटवर्म्स में, एंड नेफ्रीडिया जो आए वो अर्थवर्म और किंगडम एनालिडा, आप फाइलम एनालिडा आप देखो तो उसका ये मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन रहता है. आफ्टर दैट माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स आर देयर. तो माल्फिजियन ट्यूब्यूल जो है वो इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं. इन कॉकरोच के नाम से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ पे. एंड एंटीनल ग्लैंड्स जो हैं ये और ग्रीन ग्लैंड्स जिनको बोलते हैं, दे आर द एक्सक्रीटरी ऑर्गन इन क्रस्टेशियंस लाइक प्रॉन्स. तो इस तरीके से आपको एनसीईआरटी को रीड करना. यू डोंट हैव टू रीड द होल ऑफ द थ्योरी, बट यू हैव टू पिक आउट द इम्पॉर्टेंट 1 mark objectives from here. So again I am repeating like a summary. प्रोटोनेफ्रीडिया जो हैं दे आर द एक्सक्रीटरी ऑर्गन इन प्लेटीहेल्मिन्थेस, जिसमें फ्लैटवर्म और प्लेनेरिया आपको एग्जांपल दे रखा है. एंड यहाँ पे जो नेफ्रीडिया हैं दे आर दी एक्सक्रीटरी ऑर्गन इन अर्थवर्म और एनालिडा फाइलम के रहेंगे. एंड यहाँ पे माल्फिजियन ट्यूब्यूल दे रखे हैं. माल्फिजियन ट्यूब्यूल जो हैं दे आर दी एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स इन इंसेक्ट्स, एग्जांपल दे रखा है कॉकरोच. और यहाँ पे अगर ग्रीन ग्लैंड या एंटीनल ग्लैंड की बात करें, सो दे आर द एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स इन क्रस्टेशियंस लाइक प्रॉन्स. तो इस तरीके से आपको एनसीईआरटी के बीच में से 1 मार्क के क्वेश्चंस पिकअप करके जो हैं वो रीड करने हैं, ताकि इफेक्टिवली आप एनसीईआरटी को रीड कर सकें एंड इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उनको अच्छे से एग्ज़ाम में अटैम्प्ट कर सकें.